हेलो दोस्तों, आपका टेक्निकल सॉल्यूशन चैनल पे स्वागत है। तो हमने बनाया ये घर पर होममेड स्पीकर, जिसमें हम लोगों ने इसमें लगाया पावर बैंक और पावर बैंक में लगती है डाटा केबल। इसे हम थोड़ा आपको घुमाकर दिखा देते हैं। इसमें लगा ऑन ऑफ स्विच, इसे हमने ऑन कर दिया है। ऑन करते ही इसमें जस गई एक ब्लू रंग की लाइट। ये एक ब्लूटूथ वाला स्पीकर है, इसमें चिप भी लगती है। चलो आपको इसकी आवाज़ टेस्ट करके दिखाते हैं। ये डल गई चिप हमारी, तो हमारा ये रेडियो चल गया है। Welcome to Rock Music. The Bluetooth device is ready to pair. DJ आकाश मिक्स की तरफ से